हेलो दोस्तों। आज की क्लास हम डिस्कस करने वाले हैं एंक्लेक्स बेस्ड एमसीक्यू ऑन अलार्म साउंड एंड वीनिंग ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर पे। इस क्लास में आपको कंप्लीट कॉन्सेप्ट, केस बेस्ड एमसीक्यू और एग्जाम फोकस एक्सप्रेशन मिलेगा। तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला आज का सेशंस। तो हम स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। ठीक है, इसमें क्या है, क्या क्वेश्चन है। पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर इज 55 सेंटीमीटर H2। मैं लिख देता हूँ, पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर कितना है इसमें, 55 सेंटीमीटर H2 है। ठीक है, जो प्लेटियो प्रेशर है वो 15 है। अभी मैं आगे बताता हूँ ये होता है क्या है। ठीक है, ये कितना है, 15 सेंटीमीटर H2। जो पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर है वो कितना है, 5 सेंटीमीटर H2O। ठीक है, जो पीक इंस्पायरेटरी फ्लो है 60 लीटर। जो पीक इंस्पायरेटरी फ्लो हो रहा है वो कितना हो रहा है, 60 लीटर पर मिनट हो रहा है। और टाइडल वॉल्यूम कितनी है इसमें, टाइडल वॉल्यूम है 600 ml एंड रेस्पिरेटरी रेट है इसमें 30। पेशेंट मेन प्रॉब्लम इज, ठीक है, इसमें हाई रेजिस्टेंस है या लो कंप्लाइंस है, कंबाइन हाई रेजिस्टेंस एंड लो कंप्लाइंस एंड बोथ नॉर्मल है। तो अब हम इसमें डिस्कस करते हैं कि इसमें प्रॉब्लम्स है क्या। ठीक है, जैसे कि हमने ये लिखा है कि ये कंप्लीट डेटा हमने यहाँ पर लिखा। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले कि पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर है क्या। ठीक है, पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर होता है क्या है। ठीक है, तो जो पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर होता है ये मैक्सिमम प्रेशर अप्लाई होता है किसके ऊपर, मैक्सिमम प्रेशर अप्लाई होता है किसमें, इन द एयरवे। जब हम मैकेनिकल वेंटिलेटर पे पर्सन को एयरवे देते हैं तो उस टाइम जो प्रेशर अप्लाई होता है एयरवे के ऊपर उसको हम कहते हैं पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर। ठीक है, तो ये कितना है, तो अब ये क्या चीज़ दिखाता है, ये जो पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर जितना ज़्यादा होगा उतना ये दिखाएगा एयरवे रेजिस्टेंस। क्या दिखाएगा, एयरवे रेजिस्टेंस दिखाएगा। जितना ज़्यादा होगा ये उतना ही ये हमें एयरवे रेजिस्टेंस दिखाता है। ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आया। तो यहाँ पर देखो पीक, अब पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर नॉर्मल कितना है। ठीक है, हम कितना रखते हैं, इसको हम बिलो रखते हैं 35 से 40 सेंटीमीटर H2O। इससे नीचे रखते हैं हम पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर को ड्यूरिंग हम मैकेनिकल वेंटिलेटर पर। ये जितना ज़्यादा होगा उतना एयरवे रेजिस्टेंस, और एयरवे रेजिस्टेंस का मतलब क्या है कि पर्सन के बॉडी के अंदर ऑक्सीजन लंग्स में नहीं जा पा रही है, लंग्स में तक नहीं पहुंच पा रही है। क्यों नहीं पहुंच पा रही है, हो सकता है जैसे COPD वाला पर्सन है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन आ रहा हो, या ARDS वाला पर्सन है, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम वाला पर्सन है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन म्यूकस आ रहा है, तो उसको हम कहते हैं रेजिस्टेंस की ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रही इसलिए ज़्यादा प्रेशर लग रहा है एयरवे के ऊपर। ठीक है, उसको हम कहते हैं PIP, पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर। और ये क्या चीज़ बताता है, एयरवे रेजिस्टेंस बताता है। ठीक है, अब लिखा हुआ नेक्स्ट प्लेटियो प्रेशर है कि प्लेटियो प्रेशर क्या होता है। ठीक है, तो ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा, PLATEA, प्लेटियो प्रेशर। ठीक है, जो ये प्रेशर होता है ये प्रेशर बताता है कि जब हम पर्सन में कंप्लाइंस, ये चीज़ बताता है कि इसको कंप्लाइंस को, कंप्लाइंस का मतलब क्या है, स्टीपनेस। स्टीप क्या, लंग्स का मीन्स लंग्स का टाइट हो जाना, स्टीप हो जाना बहुत है। ठीक है, तो उस चीज़ को बताता है। तो उस चीज़ में कैसे कि जब स्मॉल एयरवे होती है, एल्वोलाई होती है, उनके ऊपर क्या होता है, प्रेशर अप्लाई होता है। ठीक है, प्रेशर कैसे अप्लाई होता है कि जैसे इसमें क्या है कि स्मॉल एयरवे, मैं लिख देता हूँ आपको, स्मॉल एयरवे एंड एल्वोलाई। ठीक है, तो इन पे क्या होता है, प्रेशर अप्लाई होता है, इनके ऊपर क्या होता है, प्रेशर अप्लाई होता है। ठीक है, कब, ड्यूरिंग वेंटिलेटर पे, ड्यूरिंग वेंटिलेटर पे, जब वेंटिलेटर पे पर्सन है तो इनके ऊपर प्रेशर अप्लाई होता है। ठीक है, तो उसको कहते हैं प्लेटियो। और इसके अंदर कितना कितना प्रेशर, हम कितना से लेस देन, इसको हम लेस देन रखते हैं 30 mmHg। जब हम पर्सन को मैकेनिकल वेंटिलेटर पे रखते हैं तो इसके कितने से नीचे रखते हैं, लेस देन 30 mmHg। और ये किस चीज़ को बताता है, ये दिखाता है हमारे स्टीपनेस को, कंप्लाइंस को। कंप्लाइंस मीन्स स्टीपनेस, कि लंग्स पे ज़्यादा स्टीपनेस आ रहा है तो उसकी वजह से एयरवे और एल्वोलाई पर प्रेशर ज़्यादा आ रहा है। तो ये कितने से लेस देन होना चाहिए, लेस देन 30। तो हमारे इस क्वेश्चन के अंदर आपने देखा होगा तो यहाँ पे जो
प्लेटियो प्रेशर है वो तो लेस देन 30 से है, बट पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर मोर देन कितना है 55 है, मोर देन कितना 35 से 40 है। और जो पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर किस चीज़ को दिखाता है, एयरवे रेजिस्टेंस को दिखाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर कौन सा होगा, हाई रेजिस्टेंस हो रहा है। क्यों हो रहा है, क्योंकि पर्सन को पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर ज़्यादा हो रहा है और 35 से 40 ही होना चाहिए, ठीक है। तो ये किस चीज़ को दिखाता है कि एयरवे पर कितना प्रेशर आ रहा है, क्योंकि रेजिस्टेंस मीन्स ऑब्स्ट्रक्शन आ रहा है, ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से वो अंदर नहीं जा पा रहा है, ठीक है। तो अब इसके अंदर लो कंप्लाइंस का मतलब क्या होता है, स्टीफनेस होगा, स्टीफनेस किसका, लंग्स का। तो यहाँ पे लो कंप्लाइंस तो है ही नहीं क्योंकि प्रेशर ज़्यादा ही नहीं है, ठीक है। कंबाइंड हाई रेजिस्टेंस एंड लो कंप्लाइंस की ऐसा नहीं है, ठीक है, कि कंबाइंड मीन्स जब ये कंबाइन होगा तो उसमें हाई PIP होगा एंड लो कंप्लाइंस, और लो कंप्लाइंस का मतलब क्या होता है, हाई स्टिफनेस होना। लो का मतलब क्या है, हाई स्टिफनेस होना। तो ऐसा तो है ही नहीं, तो ये भी हमारा गलत है, ये भी गलत है, बहुत नॉर्मल भी गलत है। तो हमारा राइट आंसर कौन सा होगा, हाई रेजिस्टेंस होगा। लो कंप्लाइंस का मतलब होता है स्टिफनेस ज़्यादा होना, स्टिफनेस बहुत ज़्यादा होना। हाई कंप्लाइंस का मतलब होता है लो स्टीफनेस होना, ठीक है। तो यहाँ पर लो कंप्लाइंस का मतलब स्टीफनेस ज़्यादा बता रहा है, बट ऐसा नहीं है, तो हमारा प्रेशर ही कम ही है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आया होगा, ये क्वेश्चंस आएंगे हाई रेजिस्टेंस से रिलेटेड या लो कंप्लाइंस। तो हाई रेजिस्टेंस किस चीज़ को बताता है, पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर को, और जो लो कंप्लाइंस होता है वो प्लेटियो प्रेशर को बताता है। और ये कितना होता है, जो पीक इंस्पायरेटरी होती है 35 से 40 रखते हैं इसको, और प्लेटियो को कितना लेस देन 30 रखते हैं, ठीक है। अब हम सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। द नर्स जस्ट रिसीव रिपोर्ट ऑन ए असाइन क्लाइंट। एक नर्स रिसीव करती है रिपोर्ट जिसको असाइन हुआ है, हु इज ऑन अ वेंटिलेटर। वो किस पे है, वो वेंटिलेटर के ऊपर है, ठीक है। द नर्स शुड चेक, नर्स क्या चेक करेंगे, द क्लाइंट इफ विच ऑफ द फॉलोइंग अलार्म साउंड, कि नर्स अब कौन से अलार्म साउंड को सुनेगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे जैसे ऑल अलार्म साउंड क्या है, इंडिकेट करता है, जैसे ऑल वेंटिकल, जो जितने भी वेंटिलेटर पे साउंड आते हैं, वेंटिलेटर साउंड, ये सब क्या होते हैं, ये पोटेंशियल प्रॉब्लम को बताते हैं। किसको इंडिकेट करते हैं, ये इंडिकेट करते हैं कि पर्सन को न कुछ प्रॉब्लम्स है, कुछ न कुछ प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। तो अब ऐसा तो नहीं है कि हम किसी एक साउंड को सुनेंगे और बाकी को नहीं सुनेंगे, नहीं। लो प्रेशर अलार्म, अगर लो प्रेशर है तब भी हमें सुनना है, तब भी हमें उस पर नोटिस में लेना है, चेक करना है। व्हेन एन अलार्म साउंड मोर देन वंस द नर्स शुड असेस, ऐसा नहीं कि अलार्म ज़्यादा बज रहा है, ज़्यादा साउंड दे रहा है तभी जाके नर्स असेस करेगी, ये भी गलत है, ठीक है। हाई प्रेशर अलार्म, ऐसा नहीं है कि जब हाई होगा तभी जाके सुनेंगे, लो को नहीं सुनेंगे, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। बट हमें क्या करना है, सबको सुनना है, ठीक है, क्योंकि ऑल वेंटिलेटर साउंड इंडिकेट करता है प्रॉब्लम को, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन में हमारा गलत हो गया। एवरी वेंटिलेटर अलार्म शुड बी असेस, तो ये हमारा राइट आंसर, क्योंकि एवरी वेंटिलेटर क्या इंडिकेट करता है, कि प्रॉब्लम को इंडिकेट करता है, ठीक है। जब तक हम प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, कि कुछ भी साउंड आ जाए तो हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे साउंड आने का रीज़न क्या हो सकता है, जैसे ट्यूब डिस्कनेक्ट हो गया, ठीक है, अभी आगे क्वेश्चंस भी आएगा तो मैं, या कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, ठीक है, या इसके अलावा इक्विपमेंट में कोई प्रॉब्लम्स हो गई, माल फंक्शन हो गया, ठीक है। तो हम इन साउंड को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करेंगे, चाहे वो लो हो, चाहे वो हाई हो, चाहे वो 1 से 2 बार ज़्यादा हो जाए तब भी। तो एवरी वेंटिलेटर साउंड को हमें असेस करना है, ऐसा नहीं कि हम किसी एक पर्टिकुलर को सुनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 65 ईयर ओल्ड पेशेंट ऑन मैकेनिकल वेंटिलेटर, कि मैकेनिकल वेंटिलेटर पे है, सडनली डेवलप रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस। इसको क्या डेवलप होता है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस डेवलप होता है एलोंग विद हाइपोटेंशन, और साथ में क्या होता है, हाइपोटेंशन। देखो लिख लेता हूँ, रेस्पिरेटरी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डिस्ट्रेस, हाइपोटेंशन, ठीक है। और साथ में क्या हो रहा है, हाइपोटेंशन एंड वेंटिलेटर शो साइन ऑफ, वेंटिलेटर क्या शो कर रहा है, इनकम्प्लीट एक्सहेलेशंस, कि मीन्स वो अपने जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको वापस तो एक्सहेलेशंस नहीं कर पा रहा है, वो अंदर ही रह गई है, ठीक है। एंड द पेशेंट अपीयर टेकिपेनिया विथ डिफिकल्टी ट्रिगर ब्रीदिंग, कि पेशेंट को टेकिपेनिया हो रहा है और उसको डिफिकल्टी ट्रिगरिंग
ब्रीथ के अंदर, ठीक है। व्हाट इज द मोस्ट लाइकली कॉज ऑफ द कंडीशन की मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉज क्या है, ठीक है। तो इसमें सेप्टिक शॉक में हमें कोई ये ऐसा कुछ प्रॉब्लम्स नहीं हो रहा है कि जिससे हमें क्या हो जाए, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो जाए या इनकम्प्लीट एक्सहेलेशन हो जाए, ठीक है। तो वो इसमें नहीं है, ठीक है। पेन की वजह से ऐसा कोई सिम्टम्स नहीं आएगा कि उसको सांस लेने में दिक्कत हो रही है या हाइपोटेंशन में ज़्यादा है, टेकीपेनिया हो रहा है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। ऑटोपीप, जो ये ऑटो पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर होता है, ये क्या चीज़ बताता है, ठीक है। ये चीज़ बताता है कि इसमें क्या होता है कि ये कब अकर होगा, अकर व्हेन एयर बिकम, जो एयर होती है वो ट्रैप्ड हो जाती है हमारे लंग्स के अंदर, ट्रैप्ड मीन्स फंस जाती है लंग्स में, इन द लंग्स, ठीक है। जिससे क्या होता है, बिकॉज द पेशेंट कैन नॉट फुली एक्सेल, कि वो कंप्लीट एक्सेल नहीं कर पाता है, कब बिफोर द नेक्स्ट ब्रीथ से पहले वो क्या नहीं कर पाता है, वो पहले वाली कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर नहीं निकाल पाता है, तो उसको हम कहते हैं ऑटो पॉजिटिव एंड रेस्पिरेटरी प्रेशर। तो यहाँ पे क्वेश्चंस पे भी क्या है कि इनकम्प्लीट एक्सहेलेशंस करता है, वो पहले वाली कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर नहीं निकाल पा रहा और उसको टेकीपेनिया हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, डिसलॉक्ड एंडोट्रेकियल ट्यूब, नहीं ऐसा नहीं है। ये किसका हमारा राइट आंसर कौन सा होगा, ऑटो पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर्स, ठीक है। तो ये जो पॉजिटिव ऑटो पीप होता है, ये क्या चीज़ बताता है कि इंपॉर्टेंट, मैं लिख देता हूँ, ठीक है। ये क्या चीज़ बताता है, ये हमेशा बताएगा एयर ट्रैपिंग, जब भी ये साइन होगा तो ये बताएगा एयर ट्रैपिंग मीन्स एयर हमारे लंग्स में फंस गई है, बाहर नहीं निकल पा रही है। और क्या चीज़ बताएगा, जब एयर अंदर ज़्यादा हो जाएगी तो इंक्रीज्ड इंट्राथोरेसिक प्रेशर, किसका, थोरेसिक प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। और क्या होगा, डिक्रीज वीनस रिटर्न, क्या होगा, डिक्रीज वीनस रिटर्न, क्योंकि हाँ हमारे यहाँ पे क्या हो गया, लंग्स पे प्रेशर ज़्यादा हो रहा है टू द, तो वीनस रिटर्न कम आता है, ठीक है। तो जिसकी वजह से क्या होगा, हाइपोटेंशन होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, हाइपोटेंशन होगा, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस और रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होगा। तो आपको समझ में आएगा कितना इंपॉर्टेंट है और ऑटो पीप, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर, ठीक है। तो ये किस चीज़ को बताता है, ये हमारी चीज़ को बताता है कि जो एयर होती है वो ट्रैप हो गई लंग्स के अंदर, क्योंकि पेशेंट फुली एक्सेल नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो इस वजह से तो जो ऑटो पीप होता है ये क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, इससे कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, हम अभी आगे वैसे डिस्कस करेंगे, जिसको हम कहते हैं बेरोट्रोमा, ठीक है। ये अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, इससे ये कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं, आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन है ना, ठीक है। क्योंकि इनकम्प्लीट एक्सहेलेशंस करता है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है, हाइपोटेंशन है, तो उसको क्या होगा, ऑटो पीप होगा, ठीक है, ये याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। वाइल केयरिंग फॉर ए क्लाइंट, कि हम एक क्लाइंट को केयर करते हैं, कहाँ पे करते हैं हम, इसको आईसीयू में, ठीक है। तो ये क्या है, हु रिक्वायर ए मैकेनिकल वेंटिलेटर, उसको मैकेनिकल वेंटिलेटर की आवश्यकता है, एंड हीमोडायनिक मॉनिटर की, ठीक है। द नर्स नोट दैट द मॉनिटर रीडिंग समटाइम बिकम फजी एंड स्क्रीन ब्लिंक ऑन और ऑफ। नर्स क्या देख रही है कि मॉनिटर कुछ टाइम पे बिल्कुल धुंधला सा हो जाता है और स्क्रीन ब्लिंक या ऑन ऑफ हो रहा है। विच ऑफ द फॉलोइंग एक्शन शुड द नर्स परफॉर्म इन रेस्पॉन्स, कि अब नर्स क्या करेंगे, सिलेक्ट ऑल द अप्लाई, कि इनमें से सभी में से अप्लाई करके देखो नर्स का क्या क्या रोल प्ले होना चाहिए, ठीक है। तो पहला, रिमूव द मॉनिटर एंड रिप्लेस इट, ऐसा तो हमें करना ही नहीं है कि हम खुद ही नर्स ही रिमूव कर दें, नहीं, खुद नर्स रिमूव नहीं करेगी, ठीक है। इंडिपेंडेंटली वर्क नहीं करेगी, वो किसी को बुलाएगी, ठीक है, ठीक है। इंडिपेंडेंटली रिमूव नहीं करती है, पहले रिपोर्ट करना होता है, बिफोर विदाउट रिपोर्टिंग, कि हमें पहले रिपोर्ट करना होता है, ठीक है। सेकेंड क्या, टर्न द मॉनिटर ऑफ फॉर सेवरल मिनट एंड देन सी इफ इट वर्क अगेन, हमें ऐसा कभी नहीं करना है कि हम पहले उसको मॉनिटर को ऑफ कर दें, अगर ऑफ करेंगे तो पर्सन को और ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि पहले से वो वेंटिलेटर पे है, उसको प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो हम कभी भी ऑफ नहीं करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, कॉन्टेक्ट बायोमेडिकल इंजीनियरिंग अबाउट द मॉनिटर, तो हमें किसके साथ में कांटेक्ट करना है, हाँ हमें बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के साथ में कांटेक्ट करना है कि इस हमारे जो मॉनिटर है इसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ठीक है। तो हमें उनके साथ में कांटेक्ट करना है, ठीक है। तो ये हमारा राइट हुआ। कांटेक्ट द प्रोवाइडर एंड रिपोर्ट द सिचुएशन, कि
कि जो हमारा सीनियर है उसको हमें कांटेक्ट करना है और सिचुएशन के बारे में रिपोर्ट करना है। यस, ये भी सही है, ये भी हमें करना है। टेक और लेबल द मॉनिटर विद द डिस्क्रिप्शन ऑफ द प्रॉब्लम। हाँ, कि हमें जो प्रॉब्लम्स है उसको वहाँ पर टैग और लेबल कर देना है, जिससे हमारे सीनियर को बता सके कि इस मॉनिटर में ये प्रॉब्लम्स आ रही। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर कौन सा, सी, डी और ई। यहाँ पे ए बी क्यों नहीं होगा, क्योंकि कभी भी हम इंडिपेंडेंटली या बिफोर रिपोर्ट हम रिमूव नहीं करते हैं। ठीक है, कभी भी मॉनिटर को ऑफ नहीं करते हैं। अगर ऑफ करेंगे तो फिर से और उसको क्या प्रॉब्लम हो जाएगी, तो हमें कभी भी उसको ऑफ नहीं करना होता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चंस के हम आगे चलते हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये नेक्स्ट क्वेश्चंस। ए होम हेल्थ नर्स इज़ वर्किंग विद ए फैमिली। एक होम हेल्थ नर्स वर्क कर रही है फैमिली के साथ में, जिसके पिताजी क्या है, यूज ए वेंटिलेटर एट होम, वो वेंटिलेटर यूज कर रहे हैं घर पे। ठीक है, द नर्स इज इंस्ट्रक्टिंग द फैमिली अबाउट हाउ टू सेफली यूज द वेंटिलेटर इक्विपमेंट। नर्स उनको इंस्ट्रक्ट दे रही है कि आपको कैसे वेंटिलेटर इक्विपमेंट को यूज करना है। ठीक है, विच इन्फॉर्मेशन शुड बी इंक्लूड रिगार्डिंग सेफली, कि अब कौन कौन से पॉइंट इंक्लूड करेंगे जो हमें सेफ्टी से रिगार्डिंग वाइल यूजिंग द इक्विपमेंट, जब हम इक्विपमेंट यूज कर रहे हैं वेंटिलेटर तो हम उसको सेफ्टी से यूज कर सकें। सिलेक्ट ऑल डेट अप्लाई, इनमें से सभी को अप्लाई करना है। ठीक है, नेवर क्लीन द ब्रीदिंग सर्किट, क्या लिखा हुआ, नेवर क्लीन द ब्रीदिंग सर्किट अनलेस ए नर्स इज प्रेजेंट। ठीक है, कि जब तक नर्स प्रेजेंट नहीं है तब तक हम इसको हमारे ब्रीदिंग सर्किट को क्लीन नहीं करेंगे। नहीं, ये गलत है, हमें क्लीन करना होता है, क्योंकि तभी तो हमें इंस्ट्रक्ट दे रही है, तो हमें उनको क्लीन करना होता है, चाहे वो नर्स हो या ना हो, क्योंकि हमें उनको क्लीन करना होता है, हमेशा क्लीन रखना होता है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन क्या है, गिव द क्लाइंट ए मेथड ऑफ कॉलिंग फॉर हेल्प इफ नीडेड। हाँ, हमें पेशेंट को एक मेथड्स प्रोवाइड कॉलिंग का, जिससे जब भी उसको हेल्प हो तो कॉल कर सके, तो उसका हमें मेथड प्रोवाइड करना है। तो ये हमारा राइट आंसर है, क्योंकि सेफ्टी से रिगार्डिंग हम बात करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, मेक श्योर डेट समवन इज होम विद द क्लाइंट एट ऑल टाइम, कि हमेशा ये होना चाहिए कि कोई ना कोई पेशेंट के साथ में रहना चाहिए उसकी सेफ्टी से रिलेटेड। यस, ये भी सही है कि हमेशा किसी न किसी को साथ में होना चाहिए। और क्या करना, टर्न अलार्म अप टू द हाईएस्ट लेवल सो दे कैन बी हेड ओवर हाउस होल्ड इन नॉइज, कि हमें जो अलार्म साउंड है उसको हाईएस्ट लेवल पर लेके जाना चाहिए, जिससे कि अगर घर में कोई आवाज़ भी हो रही है तब भी हम सुन सकें। नहीं, ऐसा हमें कभी भी नहीं करना है कि अलार्म के साथ में हमें कभी छेड़छाड़ नहीं करना है। ठीक है, हाँ, उसको लाउड रखना है बट एक्सेसिव लाउड नहीं रखना है, क्योंकि और ये डिस्ट्रेस कर सकता है, पर्सन को प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। ठीक है, ये डिस्ट्रेस कर सकता है, तो हमें क्या, लाउड बट नॉट एक्सेसिव थी, हमें ज़्यादा नहीं करना होता है लाउड। ठीक है, तो ये हमारा ऑप्शन भी गलत है। ठीक है, हैव ए बैकअप पावर प्लान इन प्लेस इन केस द पावर, कि हाँ अगर लाइट चली गई तो क्या होगा, मॉनिटर बंद हो जाएगा, उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, वेंटिलेटर पर तो क्या है, ऑक्सीजन के लिए ये, तो हमें हमेशा बैकअप पावर रखना चाहिए। यस, तो ये रखना चाहिए सेफ्टी से। तो इसमें हमारा राइट आंसर बी, सी और ई है। समझ में आएगा। अगर ए बी होता, अगर इसमें क्या आता है, क्लीन द ब्रीदिंग, अगर क्लीन आता बट यहाँ पर नेवर वर्ड आ गया तो ये गलत हो गया, कि हमें क्लीन करना होता है हमारे सर्किट को, चाहे नर्स हो या ना हो। ठीक है, तो ये नेवर वर्ड नहीं आता, तो ये भी हमारा राइट होता है। ठीक है, तो और इसमें अलार्म साउंड को रखना चाहिए लाउड बट इतना ज़्यादा नहीं जिससे उसको डिस्ट्रेस हो जाए। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अगर आपको अगर कोई टॉपिक पढ़ना हो तो हमें मैसेज लिख के बता सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलते हैं। ए नर्स इज केयरिंग फॉर ए क्लाइंट हु इज ऑन ए वेंटिलेटर, की एक नर्स केयर कर रही है जो वेंटिलेटर पे है। नर्स चेक द वेंट सेटिंग, नर्स उसकी सेटिंग को देख रही है एट द बिगिनिंग ऑफ हर शिफ्ट एंड नोट डेट, कि वो उसकी सेटिंग को देख रही थी, वो नोट कर रही है। FiO2 फ्रिक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन इज सेट एट 40, कितने पे सेट किया है, 40 पे। बेस्ड ऑन द नर्स नॉलेज ऑफ वेंटिलेटर पैरामीटर, की अकॉर्डिंग टू नर्स नॉलेज जो वेंटिलेटर पैरामीटर्स होते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट, कि ये क्या, ये इसके अकॉर्डिंग कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। ठीक है, तो ऑक्सीजन फ्लो रेट फॉर द क्लाइंट इज 4 लीटर पर मिनट, क्या इसका मीनिंग ये है कि ऑक्सीजन फ्लो रेट कितना है, 4 लीटर पर मिनट? नहीं, इसका आंसर ये नहीं है। ठीक है,
द क्लाइंट इज ब्रीदिंग 40 ml ऑफ एयर विच ईच ब्रीथ, कि इसका FiO2 का मतलब क्या है कि क्लाइंट जो 40 ml ऑफ एयर ले रहा है ईच ब्रीदिंग, ये भी नहीं होता है, ठीक है। द क्लाइंट यूजिंग 40% ऑक्सीजन, यस, जो क्लाइंट को ऑक्सीजन मिल रहा है वो कितना परसेंट मिल रहा है, 40% मिल रहा है, ठीक है। जो नॉर्मल रूम एयर होता है, नॉर्मल एयर रूम होता है, वो कितना होता है, 21% ऑक्सीजन होता है, ठीक है। बट हमें जो फ्रिक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन है, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, तो इसमें कितना परसेंट है, 40% ऑक्सीजन कंसंट्रेशन है, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर कौन सा हुआ, ये हुआ है कि जो FiO2 का मतलब क्या है, 40% ऑक्सीजन उसको मिल रही है पेशेंट को। द क्लाइंट इज ब्रीदिंग एट द रेट ऑफ 40 ब्रीथ पर मिनट, नहीं, ये भी नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ है, जो क्लाइंट यूज क्या कर रहा है, 40% ऑफ ऑक्सीजन यूज कर रहा है FiO2 का, ठीक है, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा आपको कि नर्स नॉलेज के अकॉर्डिंग यही राइट होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट, आफ्टर रिसीविंग रिपोर्ट एट द बिगिनिंग ऑफ हर शिफ्ट, नर्स एंटर हर क्लाइंट रूम टू बिगिन हर ड्यूटीज, कि वो नर्स की कोई रिपोर्ट रिसीव करने के बाद में अपनी शिफ्ट में क्लाइंट के रूम में एंटर करती है, ठीक है। क्लाइंट इज इंटूबेटेड एंड रिक्वायर मैकेनिकल वेंटिलेटर, कि क्लाइंट को क्या चाहिए, इंटूबेट के लिए आफ्टर रिक्वायर मैकेनिकल वेंट रिक्वायर विथ सप्लीमेंट्री ऑक्सीजन एज ट्रीटमेंट फॉर निमोनिया, उसको निमोनिया का ट्रीटमेंट चल रहा है, ठीक है। अपॉन एंटरिंग द क्लाइंट रूम और स्टार्टिंग द असेसमेंट, कि वो क्लाइंट रूम में एंटर किया और वो क्या है, असेसमेंट, स्टार्टिंग पहला असेसमेंट करना चाहती है। तो एक्शन शुड नर्स परफॉर्म फर्स्ट, की पहला असेसमेंट क्या करेगी, जो पर्सन मैकेनिकल वेंटिलेटर पे है, इंटूबेटेड है और उसको निमोनिया का ट्रीटमेंट चल रहा है, ऑक्सीजन प्रोवाइड हो रही है। सबसे पहला क्या है कि एंश्योर द वेंटिलेटर अलार्म आर सेट, ये हमें एंश्योर करना होता है, हाँ, ये भी हमें एंश्योर करना होता है, ठीक है। बट इससे भी इम्पोर्टेंट क्या है, असेस द क्लाइंट स्किन कलर, यस, ये भी हमें इम्पोर्टेंट है कि हमें स्किन कलर भी देखना होता है। चेक द वेंटिलेटर सेटिंग, यस, ये हमें वेंटिलेटर भी देखना होता है। बट फर्स्ट क्या है, ऑब्टेन पल्स ऑक्सीमीटर रीडिंग, तो पहला कौन सा है, पहला होता है जब भी हम जाएंगे तो सबसे पहले क्लाइंट को असेस करना होता है। किसको असेस करना होता है, क्लाइंट असेस, सबसे पहले क्लाइंट को असेस करना होता है। तो हम यहाँ पे क्लाइंट को असेस क्या कर रहे हैं, ऑब्टेन कर रहे हैं पल्स ऑक्सीमीटर की, तो उसकी रीडिंग, ठीक है। तो हम सबसे पहले हमें क्या करना होता है, क्लाइंट को असेस करना होता है। कभी भी जाओ आप तो सबसे पहले क्लाइंट को देखना होता है, ठीक है, हमेशा। तो ऑलवेज असेस ऑक्सीजनेशन फर्स्ट, की क्लाइंट के थ्रू हम ऑक्सीजन को असेस करते हैं, ठीक। यही हमें वेंटिलेटर के स्टेटस प्रोवाइड करता है क्लाइंट के बारे में, ठीक है। तो इसमें ये बाकी के ऑप्शन इंपॉर्टेंट है, बट वो पहले इंपॉर्टेंट कौन सा है, पहले इंपॉर्टेंट है कि हमें क्लाइंट को असेस करना है, ठीक है। क्लाइंट में कौन सा, पल्स ऑक्सीमीटर को असेस करना है। यहाँ पे स्किन कलर भी है, बट पहले हमें पल्स ऑक्सीमीटर को असेस करना है। इससे हमें पता चलेगा कि उसको कितना ऑक्सीजन देना है या नहीं देना, उसकी क्रिटिकल कंडीशंस क्या है या नहीं है, क्योंकि पर्सन को क्या है, इंटूबेटेड एंड रिक्वायर मैकेनिकल वेंटिलेटर विथ सप्लीमेंट्री ऑक्सीजन, की ऑक्सीजन चाहिए। तो हमें रिपोर्ट कौन देगा, पल्स ऑक्सीमीटर ही देगा। इसका फाइनल आंसर कौन होगा, पल्स ऑक्सीमीटर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए नर्स इज केयरिंग फॉर ए क्लाइंट ऑन ए वेंटिलेटर, एक नर्स केयर कर रहा है वेंटिलेटर पे पर्सन है। क्लाइंट फैमिली इज विजिटिंग, क्लाइंट की फैमिली विजिट कर रही है। सो द नर्स टीच द फैमिली अबाउट व्हाट अलार्म मीन्स ऑन द वेंटिलेटर, की अलार्म जब भी साउंड आएगा तो वेंटिलेटर पे उसका मीनिंग क्या होता है। विच बेस्ट डिस्क्राइब द रेशनल फॉर दिस इंटरवेंशन, का बेस्ट एक्सप्लेन कैसे करेंगे, ठीक है। इसमें क्या है, टू प्रोटेक्ट द क्लाइंट फ्रॉम डेवलपिंग ए इन्फेक्शन, की अलार्म जब भी आ रहा है तो उसका मतलब क्या है कि हम उसको क्या प्रिवेंट कर रहे हैं, इन्फेक्शन से प्रिवेंट कर रहे हैं, ठीक है। क्या ये सही है, नहीं है। टू प्रोटेक्ट द सेफ्टी फॉर द क्लाइंट बाय अवॉइडिंग ए फायर, कि हमें पेशेंट की सेफ्टी को हम क्या करते हैं, वो उसकी फायर से प्रिवेंट करते हैं, ठीक है, ये भी अनरिलेटेड है, ठीक है। टू एजुकेट द फैमिली अबाउट मेडिकल इक्विपमेंट, कि हम उनको फैमिली एजुकेट से रिलेटेड करते हैं, नहीं, ये भी इम्पोर्टेंट नहीं है। टू रिड्यूस द फैमिली एंजाइटी, यस, हम फैमिली एंजाइटी को रिड्यूस करना चाहते हैं। क्यों, कि जैसे ही उनको पता चलेगा अंडरस्टैंडिंग अलार्म, कि अलार्म क्या बज रहा है, क्यों बजता है, हाई साउंड क्या होता है, लो साउंड क्या होता है, तो उनका जो फियर है वो क्या होगा, रिड्यूस होगा। ऐसा नहीं है कि साउंड बज गया, पता नहीं क्या हो गया, पेशेंट को कुछ हो गया, पेशेंट ऊपर जाने वाला है क्या, तो जिससे उनको डर होगा। तो हम फियर को रिड्यूस कर रहे हैं एंड इम्प्रूव कर रहे हैं कोऑपरेशन, उनके कोऑपरेशन को इम्प्रूव करेंगे, ठीक है। और इंक्रीज
कंफर्ट प्रोवाइड करेंगे कि अलार्म साउंड का मतलब क्या होता है, ठीक है, जिससे हम इनके थ्रू हम क्या करें, उनकी एंजाइटी को रिड्यूस कर सकते हैं। एंजाइटी को हमें रिड्यूस करना है, ये चीज़ें बता के कि अलार्म का मीनिंग क्या होता है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हुआ है, टू रिड्यूस द फैमिली एंजाइटी। न तो इन्फेक्शन को प्रिवेंट करें, न फायर को, न उनको हम इसके बारे में, हमें पहले उनकी एंजाइटी को समझना है कि अलार्म का मीनिंग क्या होता है, जिससे उनको डर ना लगे कि यार क्या हो गया है, क्यों बज रहा है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चंस, ए नर्स वॉक बाय वेंटिलेटर क्लाइंट रूम एंड हियर द लो प्रेशर अलार्म कमिंग फ्रॉम द वेंटिलेटर। एक नर्स वहाँ घूम रही थी, उसको लगा कि पेशेंट के वहाँ पे उसको आवाज़ सुनाई दिया, लो प्रेशर साउंड आया कि वेंटिलेटर से। विच ऑफ द फॉलोइंग इज मोस्ट अप्रोप्रिएट एक्शन बाय द नर्स, की मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्शन क्या होगा, ठीक है। तो जब भी लो इंस्पायरेटरी प्रेशर जो अलार्म आता है, जो लो प्रेशर अलार्म आता है, लो प्रेशर अलार्म, ठीक है, तो इसके पीछे रीजन क्या होता है, इसके पीछे रीजन होता है, ये क्या इंडिकेट करता है, ये इंडिकेट करता है कि एयर लीक हो रहा है इन द सिस्टम। क्या बता रहा है ये, एयर लीक हो रहा है, कहाँ पे, सिस्टम में एयर लीक हो रहा है, ठीक है। तो इसके क्या क्या कोज हो सकते हैं लो अलार्म से रिलेटेड, मैं आपको ये भी बता देता हूँ क्या क्या कोज हो सकते हैं। पहला हम पेशेंट कोज बता रहे हैं, सेकंड बताएंगे सर्किट कोज, ठीक है। पेशेंट कोज क्या है, डिक्रीज इन लंग प्रेशर, लंग में प्रेशर कम होगा, ठीक है, क्योंकि एयर लीक हो रहा है तो लंग में प्रेशर कम होगा, तो ये कोज हो सकता है पेशेंट से रिलेटेड, ठीक है। चेंज इन लंग कंप्लाइंस, की लंग की कंप्लाइंस का क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, कंप्लाइंस मतलब स्टीफनेस आ रहा है, ठीक है, स्टीफनेस ज़्यादा आएगा तो एयर क्या होगा, उसको ज़्यादा इंसर्ट नहीं होगी तो लंग्स में कम एयर जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है इसमें, नेक्स्ट क्या है, इंक्रीज पेशेंट ऑक्सीजन डिमांड, इंक्रीज पेशेंट ऑक्सीजन, कि पेशेंट को डिमांड ज़्यादा है बट कम मिल रहा है, ठीक है। या पर्सन क्या है, एजिटेशन है या डिस्कम्फर्ट है, क्या है, डिस्कम्फर्ट या एजिटेशन। तो ये हो गया पेशेंट रिलेटेड, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं सर्किट की, लीक हो रहा है सर्किट से, सर्किट लीक कोज। इसमें क्या हो सकता है, जैसे पेशेंट वेंटिलेटर डिस्कनेक्शन, इनके बीच में डिस्कनेक्ट हो गया है दोनों के, तो यहाँ पे सर्किट लीक हो गया है, ठीक है। या इम्प्रॉपर कप, जो कप हम यूज करते हैं वो इन्फ्लेशन हो रहा है इनप्रॉपर, ठीक है, तो इसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। ये क्या हो सकता है, पुअरली फिटिंग मास्क, कि जो मास्क यूज कर रहे हैं ऑक्सीजन के लिए वो फिट नहीं है अच्छे से। या लूज हो गया क्या, सर्किट का कनेक्शन का, ठीक है, सर्किट कनेक्शन लूज हो गया। तो ये सब चीज़ें क्या दिखा है, ये सब चीज़ें दिखा रहा है कि एयर लीक हो रहा है हमारे सिस्टम के अंदर, एयर क्या हो रहा है, लीक हो रहा है हमारे सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करेगा पर्सन, क्विक फाइंड द क्लाइंट नर्स एंड नोटिफाई देम टू लो प्रेशर अलार्म, कि हमें क्या करना है, फाइंड करना है क्लाइंट नर्स को एंड नोटिफाई करना है कि लो अलार्म साउंड आ रहा है, ठीक है। तो ये हमारा राइट आंसर नहीं हुआ। इमीडिएट एंटर द रूम टू चेक ऑन द क्लाइंट, कि हमें क्या करना है, इमीडिएट उसके रूम में एंटर करना है और हमें ये आइडेंटिफाई करना है, चेक ऑन द, कि रीजन क्यों है, लो अलार्म साउंड क्यों है। तो लो अलार्म साउंड क्या है, पेशेंट कोज या सर्किट कोज होता है, मीन्स एयर लीक हो रहा है सिस्टम के अंदर, तो ये हमारा राइट आंसर है। एक्टिवेट द रैपिड रेस्पॉन्स टीम, नहीं, हमें कोई टीम को एक्टिवेट नहीं करना है, ठीक है। रैपिड ये अननेसेसरी इनिशिएट है तो ये भी नहीं होगा। चेक द ट्यूबिंग फॉर किंग और बिल्ड अप वाटर, कि हाँ चेक करना है ट्यूब को, बट ये आप कब, पहले हमें पेशेंट के रूम में एंटर करके हमें ये देखना है कि वो रीजन क्या है, चेक करना है क्लाइंट को, तो ये बाद में होगा, पहले नहीं होगा, ठीक है। ये आफ्टर एंट्री रूम के, कि जब तक वो एंटर ही नहीं कर रहा है रूम में तब तो हम उसको चेक ही नहीं कर पा रहे, तो ये सेकंड स्टेप्स है, ये फर्स्ट स्टेप्स होगी बात, ठीक है। तो इसमें नर्स क्या करेगी, इमीडिएट एंटर करेगी रूम में और चेक करेगी ऑन द क्लाइंट को, ठीक है। तो लो प्रेशर जो अलार्म आता है वो किस वजह से आता है, एयर लीक होता है इनमें हमारे सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो अभी मैंने आपको ये सभी कोज बता भी दी कि पेशेंट रिलेटेड और सर्किट रिलेटेड कोज क्या होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक क्लाइंट विथ क्रोनिक लंग्स डिजीज, एक क्लाइंट को क्या है, क्रोनिक लंग्स डिजीज है, बीइंग डिसमिस्ड एट टू होम ऑन ए वेंटिलेटर, ठीक है, किस पे है वो, वेंटिलेटर पे है। द नर्स एक्सप्लेन टू द क्लाइंट एंड हिज फैमिली हाउ टू सेटअप यूज एंड टेक केयर ऑफ ऑल द इक्विपमेंट, नर्स उनको बता दी कि कैसे यूज करना है, कैसे सेटअप करना है और कैसे केयर प्रोवाइड करना है।
विच ऑप्शन बेस्ट डिस्क्राइब द रेशनल फॉर दिस, कि अब इनमें से जो है ऑप्शन सेलेक्ट ऑल में से हमें ये अप्लाई करना है कि कौन से रेशनल बेस्ट है इनके लिए। ठीक है, तो पहला क्या है, टू रिड्यूस एंजाइटी एंड प्रमोट इंडिपेंडेंस। हम क्यों बता रहे हैं उनको कि हाउ टू सेटअप यूज एंड टेक केयर, कि हम उनकी एंजाइटी को कम कर सके और वो क्या प्रमोट करें, इंडिपेंडेंस। तो ये हमारा राइट आंसर हुआ। ठीक है, सेकंड क्या है, टू रिड्यूस द क्लाइंट पेन लेवल, कि हमें क्लाइंट के पेन को रिड्यूस करना है। ये हमारे से रिलेटेड है ही नहीं, क्वेश्चन से कहीं मैच भी नहीं होता, तो ये हमारा रॉन्ग आंसर है। ठीक है, रॉन्ग ऑप्शन है इसमें। टू प्रिवेंट द क्लाइंट फ्रॉम बिकमिंग इंजर्ड, कि हमें क्लाइंट की इंजरी को प्रिवेंट करना है। यस, कि पता चल जाए कि कैसे यूज करना है, साउंड आएगा तो क्या करना है क्या नहीं करना है, तो ये हमारा राइट आंसर है। ठीक है, राइट ऑप्शन है। टू प्रिवेंट द क्लाइंट फ्रॉम डेवलपिंग रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, हाँ उनको पता होना चाहिए फैमिली को कि कैसे सेट करना है, कैसे यूज करना है, कैसे केयर करना है इक्विपमेंट की। यस, ये भी हमारा सही ऑप्शन है। तो हमारे यहाँ पर राइट ऑप्शन कौन कौन से, ए, सी और डी राइट आंसर। इसमें बी नहीं होगा क्योंकि ये कहीं पेन से रिलेटेड हमको डिस्कस नहीं कर रहे हैं कि कैसे यूज करना है। तो हम जब भी हम पेशेंट को उनके रिलेटिव को डिस्कस कर रहे हैं तो क्या उनकी एंजाइटी कम हो सके, प्रमोट हो इंडिपेंडेंस, प्रिवेंट कर सके क्लाइंट फ्रॉम बिकमिंग इंजर्ड, की क्लाइंट को इंजर्ड ना हो। ठीक है, वो इमरजेंसी प्रिपेयर कर सके। वो प्रिवेंट द क्लाइंट फ्रॉम डेवलपिंग रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, कि वो प्रिवेंट कर सके रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम को, क्या कर सके, प्रिवेंशन ऑफ ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स, की उनको पहले से पता चल जाए कि मुझे कब क्या कैसे यूज करना है, तो ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स को प्रिवेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो एजुकेशन देने का मतलब क्या है, सेफ्टी प्लस इंडिपेंडेंट। पर्सन क्या होना चाहिए, सेफ्टी ही होना चाहिए और इंडिपेंडेंट होना चाहिए। ठीक है, तो उसका मतलब हमारा एजुकेशन से। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए नर्स इज असेसिंग ए वेंटिलेटेड क्लाइंट, ए नर्स असेस कर रही है किसको, वेंटिलेटेड क्लाइंट को। ठीक है, नर्स नोट डेट द क्लाइंट कफ एंड सेट ऑफ द हाई प्रेशर अलार्म ऑन द वेंटिलेटर। नर्स नोट करती है क्लाइंट को कफ आता हो और हाई प्रेशर अलार्म साउंड बजना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, एक्शन शुड द नर्स टेक नेक्स्ट, कि अब नर्स यहाँ पर क्या करेगी। ठीक है, जो हाई अलार्म आ रहा है उसमें अब नर्स क्या काम कर रही है। ठीक है, तो हम पहले से ये लिखते हैं कि कोज ऑफ हाई अलार्म, कोज ऑफ हाई प्रेशर अलार्म, कि क्या क्या कोज हो सकते हैं हाई प्रेशर अलार्म के। ठीक है, तो हाई प्रेशर जो कोज होते हैं उसके पीछे रीज़न होता है कि एयर प्रेशर क्या हो रहा है, लिमिट से ज़्यादा बढ़ रहा है, प्रीसेट लिमिट से ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, तो ये कब होगा, अकर द एयरवे प्रेशर राइज इंक्रीज हो रहा है, कहाँ, अबाउ द प्रीसेट लिमिट, जो पहले से हमने लिमिट सेट की है उससे ज़्यादा हो रहा है, इसलिए हाई प्रेशर अलार्म बज रहा है। लो में क्या था, एयर लीक हो रही है, और हाई में क्या है कि जो हम दे रहे हैं उससे भी ज़्यादा प्रेशर इंक्रीज हो रहा है। तो क्या क्या कोज हो सकते हैं, क्यों इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, अभी हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो पहला है एयरवे प्रॉब्लम, पहला कौन सा है, एयरवे प्रॉब्लम, कि इसकी वजह से प्रीसेट वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है। क्या हो रही है कि जो हमारी ट्यूब है वो क्या हो गया, किंक इन द पेशेंट सर्किट, पेशेंट का जो सर्किट है उसमें किंक हो गया, या ट्रेकोस्टोमी ट्यूब के अंदर हो गया। ठीक है, ट्रेकोस्टोमी टीटी ट्यूब में हो गया। ठीक है, या क्या हो गया, वाटर एकुमुलेशन हो गया, कहाँ पे, वाटर एकुमुलेशन हो गया। जब वाटर एकुमुलेशन होगा इन वेंटिलेटर ट्यूब में तो प्रेशर क्या होगा, ज़्यादा होगा एयर का। ठीक है, वेंटिलेटर ट्यूब में। ठीक है, तो प्रेशर क्या होगा, ज़्यादा होगा, राइज होगा। ठीक है, इसके अलावा क्या है, इंक्रीज म्यूकस सिक्रेशन, इंक्रीज म्यूकस और सिक्रेशन, इनकी म्यूकस सिक्रेशंस, अगर म्यूकस सिक्रेशन ज़्यादा हो रहा है तो क्या हो गया, प्रेशर बढ़ धीरे धीरे, क्योंकि एयर अंदर जा ही नहीं रहा, रेजिस्टेंस बन रहा है, तो एयर राइज हो रहा है प्रीसेट लिमिट से। ठीक है, और क्या है, ब्रोंकोस्पास में, अगर पर्सन को क्या है, ब्रोंकोस्पास में है तो इसकी वजह से ब्रोंकोस्पास में क्या होगा, नेरो एयरवे नेरो हो रहा है तो प्रेशर बढ़ रहा है, प्रीसेट से ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, तो ये एयरवे प्रॉब्लम्स हो सकती है। एयरवे प्रॉब्लम मीन्स हमारे सिस्टम से रिलेटेड साइड में। नेक्स्ट क्या है, पेशेंट रिलेटेड प्रॉब्लम, पेशेंट रिलेटेड प्रॉब्लम, की पेशेंट रिलेटेड प्रॉब्लम कौन कौन सा हो सकती है, हाई प्रेशर में, कफिंग कौन सी हो सकती है, कफिंग हो सकती है। ठीक है, गेगिंग, पर्सन क्या कहता है, गेगिंग में हो रहा है। ठीक है, फाइटिंग विथ वेंटिलेटर, अगर पर्सन फाइटिंग कर रहा है, फाइटिंग विथ वेंटिलेटर, ठीक है, तो ये क्या हो सकता है,
हाई प्रेशर हो सकता है, ठीक है, या निमोनिया, पर्सन को क्या हो गया, निमोनिया हो गया, ठीक है, या डिक्रीज लंग कंप्लायंस। और डिक्रीज लंग कंप्लायंस का मतलब क्या होता है, स्टीफनेस होना, किसका, लंग्स का, टाइटनेस होना बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमारा वापस ऊपर चलते हैं ऑप्शन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या नर्स क्या कर रही है, प्रिपेयर सक्शन टू द क्लाइंट एयरवे, ठीक है। जब उसको क्या आ गया, कप आया और प्रेशर अलार्म ज़्यादा हो गया, ठीक है। मॉनिटर द क्लाइंट फॉर साइन ऑफ डिस्ट्रेस, कि नर्स मॉनिटर करेगी साइन ऑफ डिस्ट्रेस एंड लोअर द अलार्म थ्रेशोल्ड इफ नो डिस्ट्रेस इज बर्जन, कि अगर कोई डिस्ट्रेस नहीं है तो धीरे धीरे नीचे आ जाएगा, ठीक है। कि पहले मॉनिटर कर रही है कि डिस्ट्रेस लेवल कितना है। असेस द क्लाइंट, वो क्या कर रही है, असेस कर रही है क्लाइंट को, एंड इफ स्टेबल, अगर पर्सन स्टेबल है तो कंटिन्यू टू मॉनिटर, ठीक है। इम्पेटेड द वेंटिलेटर ट्यूबिंग टू अवॉइड कोजिंग द क्लाइंट कप फर्दर, कि जो वेंटिलेटर ट्यूब है उनको इम्पेटी कर रही है जिसको उसको आगे जाके कोई फिर से कप ना हो। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर कौन सा होगा, राइट आंसर होगा असेस द क्लाइंट एंड इफ स्टेबल, कि हमें असेस करना है कब आया उसको, फिर हम उसको असेस कर दें कि अगर वो स्टेबल है तो हमें कंटिन्यू मॉनिटर करना है, क्योंकि वो क्या था, ये कोज था। बट कब अगर एक कब की वजह से एक बार ही साउंड ज़्यादा है, फिर कब वापस कब नहीं आ रहा है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ओनली उसको मॉनिटर करेंगे। यहाँ पे क्या नहीं करेंगे, मॉनिटर द क्लाइंट फॉर साइन ऑफ डिस्ट्रेस, ठीक है, कि हमें हाँ ये असेस करना है, बट लोअर द अलार्म थ्रेशोल्ड, बट ये नहीं कि अगर लोअर साउंड आ रहा है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ रीज़न हो रहा है, ठीक है, तो उसके पीछे भी कुछ रीज़न है, तो हम ये हमारा रॉन्ग आंसर हुआ, ठीक है। तो हम कभी भी लोअर अलार्म थ्रेशोल्ड नहीं करते, ये गलत आंसर है, ठीक है। इम्पटी ट्यूबिंग नो फर्स्ट एक्शन, पहला एक्शन ये नहीं कि डायरेक्ट हम ट्यूब को इम्पटी कर दें, नहीं, पहले हम ये देखेंगे क्लाइंट स्टेबल हो रहा है नहीं हो रहा है, फिर मॉनिटर करेंगे, फिर उसके बाद में सेकंड स्टेप्स है। तो ट्यूबिंग ये जो है ये सेकंड स्टेप्स है, ये पहले स्टेप नहीं है, ठीक है। तो आपको यहाँ पता चला होगा कि हाई जो प्रेशर अलार्म आ रहा है उसके पीछे रीज़न क्या होता है, उसके पीछे रीज़न होता है कि एयरवे प्रेशर राइज हो जाता है अबाउट द प्रीसेट लिमिट, की जो लिमिट से ज़्यादा हो जाता है उसको हम बोलते हैं हाई प्रेशर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ए नर्स एंटर ए वेंटिलेटेड क्लाइंट रूम टू असेस द क्लाइंट, की नर्स असेस कर रही है, जब उसके रूम में जाती है तो क्लाइंट लो प्रेशर अलार्म इज साउंडिंग, तो क्या साउंड आ रहा है, लो प्रेशर अलार्म साउंड आ रहा है। विच ऑफ द फॉलोइंग एक्शन शुड द नर्स परफॉर्म फर्स्ट, की नर्स सबसे पहले क्या करेगी, एंश्योर द क्लाइंट इज ब्रीदिंग स्पॉन्टेनियसली देन डिसेबल द अलार्म, कि एंश्योर करे कि फिर से क्लाइंट धीरे ब्रीदिंग आराम से हो जाए, स्पॉन्टेनियस हो जाए और फिर अलार्म बंद हो जाए, तो ये गलत है ऐसा, क्योंकि जैसे भी कोई भी हाई हो या लो हो वो एक इमरजेंसी कंडीशन होती है, ठीक है। केयरफुली एग्जामिन द ट्यूबिंग फॉर किंग, हाँ ये हमें केयरफुली एग्जाम करना है, बट पहले हमें इसको आइडेंटिफाई करना है कि इसकी वजह से रीजन क्या है, पेशेंट को कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्या, असेस द क्लाइंट एंड देन द वेंटिलेटर, कि हमें जब भी कोई अलार्म साउंड आएगा तो सबसे पहले किसको असेस करना है, असेस करना है किसको, क्लाइंट को, और फिर उसके बाद में वेंटिलेटर को, ठीक है। ये हमारा पहला राइट आंसर होगा। पहली स्टेप्स हमारी ये होती है, सबसे पहले पेशेंट को असेस करना है, फिर हमें वेंटिलेटर को असेस करना होता है। इमीडिएटली बिगिन सीपीआर, सीपीआर देना नहीं, सीपीआर नहीं देते, पहले हम क्लाइंट को असेस करते हैं, फिर वेंटिलेटर को देखते हैं कि रीजन क्या है, फिर हम करते हैं। तो अगर हम मैनेजमेंट की बात करें लो अलार्म की, लो अलार्म जो आ रहा है, ठीक है, उसका मैनेजमेंट क्या होगा, तो सबसे पहली स्टेप्स होती है पेशेंट फर्स्ट, पेशेंट को फर्स्ट हमें असेस करना है। सेकंड क्या है, सर्किट कनेक्शंस, कि उसके सर्किट जो है उसके कनेक्शंस को हमें देखना है, ये सेकंड स्टेप्स है। ये फर्स्ट है, ये सेकंड स्टेप जब भी पर्सन को लो अलार्म साउंड आता है, ठीक है। थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, हम देखेंगे ईटी ट्यूब जो कप है वो इन्फ्लेशन है या नहीं है, ठीक, कप इन्फ्लेशंस, इसको हम चेक करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में कौन सा करेंगे, मास्क फिटिंग, कि मास्क फिट है या नहीं है, कहीं वहाँ से एयर तो लीक नहीं हो रही है, ठीक है। उसके बाद में कौन सा है, ट्यूबिंग कनेक्शन, फिर हम जाएंगे ट्यूबिंग कनेक्शंस में, हम ट्यूब को देखेंगे उसका कनेक्शन है या नहीं। तो सबसे पहले हमारा कौन सा होगा, पेशेंट असेसमेंट होगा, पहला कौन सा होता है, पेशेंट असेसमेंट। तो हमारे यहाँ पर राइट आंसर भी क्या है, असेस द क्लाइंट देन द वेंटिलेटर्स, कि हम पहले क्लाइंट को असेस करेंगे फिर हम वेंटिलेटर पे जाएंगे, ठीक है। तो आपको ये समझ में आएगा, तो क्लाइंट पहले, फिर वेंटिलेटर, फिर ट्यूब। तो मैं लिख देता हूँ आपको, सबसे पहले क्लाइंट जब भी साउंड आएगा, फिर उसके बाद में कौन है, वेंटिलेटर, फिर वेंटिलेटर पे जाएंगे, फिर किस पे जाएंगे, ट्यूबिंग पे जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह हम चेक करते हैं, इस तरह हम प्रायोरिटी मैनेजमेंट करते हैं। अब हम नेक्स्ट
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ए लो टाइडल वॉल्यूम अलार्म ऑन ए क्लाइंट वेंटिलेटर कीप साउंडिंग। एक लो वॉल्यूम अलार्म साउंड आ रहा है, ठीक है। व्हाट इज नर्स फर्स्ट एक्शंस की नर्स सबसे पहले क्या असेस करेगी, ठीक है। तो इसमें देखो मैनुअली वेंटिलेट द क्लाइंट, कि हमें मैनुअली करना है कि वेंटिलेट द क्लाइंट। मैनुअली हम कभी भी नहीं करते हैं, मैनुअली हम कुछ भी वेंटिलेट नहीं करते हैं, हमें हमेशा हेल्प लेनी होती है दूसरों की, ठीक है। पुट एयर इनटू द एंडोट्रेकल ट्यूब, कि हमें एयर इंसर्ट करना है ईटी ट्यूब कब करना, नहीं ये भी हम नहीं करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, चेक वेंटिलेटर कनेक्शंस एंड कॉल द फिजिशियंस। तो यहाँ पे देखो असेस द क्लाइंट नहीं आ रहा है, असेस द क्लाइंट सबसे पहले फर्स्ट प्रायोरिटी भी हमने ऊपर डिस्कस किया, ये नहीं है। सेकंड कौन सा है, वेंटिलेटर, सेकंड कौन सा है, वेंटिलेटर। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या है, चेक वेंटिलेटर कनेक्शन। तो हमें यहाँ पे चेक करना है वेंटिलेटर की कंडीशंस क्या है, कि ये लूज कनेक्शंस तो नहीं है, या डिसकनेक्ट तो नहीं हो गया, ये लूज कनेक्शंस तो नहीं है, या इसके अलावा क्या है, ये डिसकनेक्ट तो नहीं हो गया है, ठीक है। अगर है तो हमें उसको क्या करना है, फिक्स्ड करना है। समझ में आ गया। अगर कोई भी इमीडिएट प्रॉब्लम फाउंड नहीं है, फिर हमें जाके अनदर हेल्प करना है, हमें दूसरों से कनेक्ट करना है, ठीक है। तो इसमें पहले असेस करना है क्लाइंट को, फिर सेकंड आता है चेक वेंटिलेटर कनेक्शंस, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा इसमें हम सेकंड ऑप्शन क्यों दिया है, क्योंकि पहला ऑप्शन ये हमारे है ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक क्लाइंट है जस्ट बीन इंटूबेटेड फॉर ए प्लेसमेंट ऑन ए मैकेनिकल वेंटिलेटर, कि एक क्लाइंट है इंटूबेटेड किया हुआ प्लेसमेंट ऑन ए मैकेनिकल वेंटिलेटर। व्हाट इज द फर्स्ट असेसमेंट ऑफ द ट्यूब प्लेसमेंट, की फर्स्ट असेसमेंट क्या है कि ट्यूब सही प्लेसमेंट हुआ या नहीं हुआ। चेस्ट एक्सरे, हाँ ये हमें करते हैं चेस्ट से, बट हमेशा ही हम एक्सरे हमारे मशीन पास में नहीं होती है, ठीक है। ये राइट आंसर है, बट हमेशा हमारे पास में चेस्ट एक्सरे नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि हमारे पास में जो मॉनिटर है मैकेनिकल वेंटिलेटर का जो मॉनिटर है, उसमें हम क्या चीज़ देख सकते हैं, अस्कल्टेट द ब्रीथ साउंड, कि हम उसमें एयर पुश करके हम उसका ब्रीथ साउंड असेस कर सकते हैं, नहीं ये हम नहीं करेंगे, ठीक है। पल्स ऑक्सीमेट्री रीडिंग इन 95% अबाव, की पल्स ऑक्सीमेट्री कितना है, 95% से अबाव आ रहा है, ठीक है। और नेक्स्ट क्या, एंड टाइडल CO2 मॉनिटर, कि एंड टाइडल कार्बन डाइऑक्साइड को हम मॉनिटर करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या कर देंगे, जब भी हम ट्यूब प्लेसमेंट करते हैं, ट्यूब प्लेसमेंट को असेसमेंट करते हैं, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट इंटरवेंशन क्या होता है, ट्यूब प्लेसमेंट का फर्स्ट इंटरवेंशन होता है कि एंडोट्रेकल जो ट्यूब है उसका फर्स्ट असेसमेंट के लिए हम करते हैं एंड टाइडल CO2 मॉनिटरिंग। ये फर्स्ट इंटरवेंशन होते हैं, ये क्या होता है, फर्स्ट इंटरवेंशन होता है ट्यूब प्लेसमेंट का, ये याद रखना। फर्स्ट इंटरवेंशन होता है कौन सा, एंड टाइडल CO2। हाँ इसके बाद में हम एक्सरे करते हैं प्रॉपर कन्फर्म प्लेसमेंट के लिए, ये हम करते हैं कन्फर्म प्रॉपर प्लेसमेंट के लिए, बट हमारे पास में हमेशा मशीन नहीं होती है। तो जब भी ट्यूब प्लेसमेंट के लिए हम आएगा तो सबसे पहला हमारा कौन सा इंटरवेंशन होगा, एंड टाइडल CO2 मॉनिटरिंग। कौन सा करते हैं, एंड टाइडल CO2 मॉनिटरिंग करते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया हमारा राइट आंसर कौन सा हुआ, D हुआ, ठीक है। उसके बाद में हम एक्सरे करते हैं उसके कन्फर्म को प्लेसमेंट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, What are the strategy to prevent ventilator association pneumonia? Select all the apply, कि वेंटिलेटर एसोसिएशन निमोनिया की हमको कैसे प्रिवेंट करना है, इनमें से में सेलेक्ट करना है सभी में से। ओरल केयर एवरी 4 आवर, कि जैसे मैं पहले बता दूं कि जो हम वेंटिलेटर पे पर्सन होता है जिसको हमें निमोनिया को प्रिवेंट करना होता है, जब भी कोई पर्सन निमोनिया वाला पर्सन है, ठीक है, तो उसको हमें क्या करेंगे, एवरी 4 आवर में हमें उसकी ओरल केयर करना है, एवरी 4 आवर में हम उसकी। तो हमारा राइट आंसर ये इसमें क्या है, एवरी 4 आवर में हमें उसका ओरल केयर प्रोवाइड करनी है। और सेकंड क्या होता है, जो पर्सन निमोनिया होता है वेंटिलेटर पे होता है उसकी हमेशा पोजीशन क्या होती है, सेमी अपराइट पोजीशन होती है। कौन सी होती है, सेमी अपराइट पोजीशन रखनी होती है, सेमी अपराइट पोजीशन। कौन सी पोजीशन देनी होती है, सेमी अपराइट पोजीशन, और ये कितनी होता है 30 से 45 डिग्री होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हेड ऑफ बेड एलिवेटेड करना है 30 से 40 डिग्री, अनलेस कॉन्ट्राइंडिकेशन, जब तक कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है बाय द पेशेंट कंडीशन। तो ये भी हमारा राइट है। तो पहला तो एवरी 4 आवर में क्लीन करना है, सेकंड हेड को हमेशा किस में, सेमी अपराइट पोजीशन में रखना है 30 to 45। हेड ऑफ बेड एलिवेटेड 10 to 15 डिग्री, नहीं सेमी अपराइट में कितना 30 to 40, तो ये यहीं पे गलत हो गया। अलाउ फैमिली टू सक्शन पेशेंट
कैंडिडेट टू रिमूव सिक्रेशन, नहीं पेशेंट हमें उनको अलाउ नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, ये हमें ऑरल केयर प्रोवाइड करनी है, पहले हमको एजुकेट प्रोवाइड करनी है, ठीक है। और जो वेंटिलेटर एसोसिएशन होता है VAP, ये कब होता है, आफ्टर 48 आवर्स बाद में। ये लंग्स इन्फेक्शन होता है और मोर आफ्टर इंटूबेशन के, ठीक है, आफ्टर 48 आवर्स के VAP होता है। मोस्ट कॉमन इसका कौन सा होता है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा या और कौन सा, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनियाई, ये इनकी वजह से मोस्ट कॉमन होता है, ठीक है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनियाई, ये इनकी वजह से होता है, ठीक है, ये समझ में आया होगा आपको, ठीक है। तो हमें क्या करना है, अप्लाइड पोजीशन देनी है और उसके एवरी 4 आवर्स में उसको हमें क्लीन करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्लाइंट हैज बीन इंटूबेटेड एंड प्लेस्ड ऑन ए वॉल्यूम साइकिल मैकेनिकल वेंटिलेटर, कि एक पर्सन इंटूबेटेड है और वॉल्यूम साइकिल मैकेनिकल वेंटिलेटर किस पे प्लेस हो, वॉल्यूम साइकिल मैकेनिकल वेंटिलेटर, ये याद रखना, ठीक है। देन नर्स केयरफुली असेस द क्लाइंट फॉर फाइंडिंग एसोसिएशन विद द रिस्क एसोसिएट विद द टाइप ऑफ, इस वेंटिलेटर से क्या रिस्क हो सकता है, व्हाट इज द रिस्क, ठीक है। तो इसमें क्या है, हाइपो वेंटिलेशन नहीं, हाइपरकेपनिया नहीं, रेस्पिरेटरी एसिडोसिस नहीं, बेरोट्रोमा, यस, इसमें आंसर, राइट आंसर क्या है, बेरोट्रोमा, ठीक है। तो जो वॉल्यूम साइकिल मैकेनिकल वेंटिलेटर है, ये क्या होता है, इसमें क्या करते हैं, इन विच बता देता हूँ, इन विच प्री सेट, पहले से सेट है की हुई कौन सी, टाइडल वॉल्यूम, प्री सेट टाइडल वॉल्यूम इज डिलीवर किया जाता है विथ किसके साथ में, ईच ब्रीथ के साथ, किसके साथ में, ईच ब्रीथ के साथ में, ठीक है। एंड वंस द जैसे ही वो जो सेट वॉल्यूम लंग्स तक पहुंचती है, जो प्री सेट वॉल्यूम इज रीच्ड, जैसे वो पहुंचती हैं तो वेंटिलेटर क्या हो जाता है, द वेंटिलेटर की साइकिल्स क्या हो जाती है, ऑफ हो जाती है, ठीक है। एंड उसके बाद में क्या स्टार्ट हो जाता है, एक्सपायरेशंस अकर पैसिवली। तो समझ में आया होगा आपको कि ये क्या होता है, वॉल्यूम साइकिल, इसमें प्री सेट टाइडल वॉल्यूम डिलीवर किया जाता है विद ईच ब्रीथ के साथ में, और जैसे पहुंचता है तो ये ऑफ हो जाता है, उसके बाद में पैसिवली स्टार्ट हो जाती है। तो इसमें बेरोट्रोमा कैसा होता है, बेरोट्रोमा क्या होता है, बेरोट्रोमा का मीनिंग होता है कि डैमेज क्या है, डैमेज टू बॉडी टिश्यू कोज्ड बाय, किसकी वजह से, कि जो डिफरेंस इन प्रेशर की प्रेशर में डिफरेंस आ जाता है, कौन से प्रेशर में, कहाँ, बिटवीन गैस स्पेस, कौन से स्पेस में, गैस स्पेस में, इनसाइड एंड आउटसाइड एंड सराउंडिंग फ्लूइड और एयर, ठीक है। मीन्स जैसे ये एल्वोलाई है, इसके अंदर कितना प्रेशर है और आउटसाइड में कितना, इन दोनों के बीच में अगर डिफरेंस आ जाता है, ठीक है, तो इसकी वजह से क्या है, यहाँ पे हमारे टिश्यू का डैमेज होना स्टार्ट, जैसे ये एल्वोलाई है, इसमें प्रेशर 5 है और बाहर प्रेशर कितना हो गया, सराउंडिंग में 10 हो गया, तो ये डिफरेंस आ गया, 15 हो गया, तो डिफरेंस आ गया, इसकी वजह से अब ये क्या, जो यहाँ पे इंजरी होना स्टार्ट हो गया, टिश्यू में इंजरी, इसको हम कहते हैं बेरोट्रोमा, इसको हम क्या बोलते हैं, बेरोट्रोमा, कि डैमेज होना बॉडी टिश्यू का, क्यों कि प्रेशर में डिफरेंस आना, ठीक है। अब इसमें कैसे होगा, क्योंकि ये प्री सेट टाइडल वॉल्यूम, ये पहले से सेट किया हुआ ईच ब्रीथ के साथ में दे रहा है, अगर वो एक्सपायर नहीं कर पा रहा है, वो बाहर नहीं निकाल पा रहा, फिर से अंदर चली जाएगी तो प्रेशर डिफरेंस हो जाता है, तो उसको हम कहते हैं बेरोट्रोमा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा भी गया है, आया भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ए पेशेंट इज प्लेस्ड ऑन ए वॉल्यूम साइकिल वेंटिलेटर, कि एक पर्सन किस में प्लेस्ड है, वॉल्यूम साइकिल वेंटिलेशन पे प्लेस्ड है। नर्स प्लान केयर फॉर दिस क्लाइंट, एक मिनट, नर्स प्लान करी केयर फॉर दिस क्लाइंट बेस्ड ऑन विच कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ दिस मेथड ऑफ वेंटिलेशन, की नर्स यहाँ पे क्या प्लान कर सकती हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। पर्सन किस में, कौन से वेंटिलेटर पे, वॉल्यूम साइकिल, अभी वॉल्यूम साइकिल हमने ऊपर डिस्कस करके आए हैं, ठीक है। तो क्या होता है, डिलीवर ए सेट वॉल्यूम, की डिलीवर करता है सेट, जो प्रीसेट वॉल्यूम, विच विल हेल्प ओवरकम द क्लाइंट एयरवे रेजिस्टेंस चेंज, और ये हेल्प करता है किसमें, एयरवे रेजिस्टेंस चेंज, ठीक है। सेकंड क्या है, मैकेनिज्म बाय विच द फेज ऑफ द ब्रीथ स्विच फ्रॉम इंस्पायरेशन टू एक्सपायरेशन, नहीं ऐसा नहीं होता हमारे वॉल्यूम साइकिल में। प्रोवाइड ए कंसिस्टेंट टाइडल वॉल्यूम, की लगाता है कंसिस्टेंट टाइडल वॉल्यूम मिलती है, नहीं, क्योंकि उसमें क्या होता है,
कंस्टेंट होती है, बट पहले लंग कंप्लायंस पे डिपेंड होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, डिल्यूट ए प्रीसेट वॉल्यूम ऑफ गैस टू द लंग्स टू जनरेट हाई प्रेशर, कि हाँ प्रीसेट वॉल्यूम देते हैं बट हाई प्रेशर जनरेट नहीं करते हैं। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा, डिल्यूट ए सेट ऑफ वॉल्यूम विच विल हेल्प ओवरकम द क्लाइंट एयरवे रेजिस्टेंस चेंज। ये किस में हेल्प करता है, हमारे जो क्लाइंट का रेजिस्टेंस होता है, एयरवे रेजिस्टेंस, उसको प्रिवेंट करता है, रेजिस्टेंस को प्रिवेंट करता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, लंग्स में क्या करता है ये, तो ये किसको प्रिवेंट करता है, हमारे एयरवे के जो रेजिस्टेंस होता है, जो कॉम्प्लिकेशंस होता है, जो ऑब्स्ट्रक्शन होता है, उसको प्रिवेंट करता है कौन, वॉल्यूम साइकिल। तो इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा हुआ, ए हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ए क्लाइंट इज ऑन CPAP कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर्स फॉर विनिंग फ्रॉम मैकेनिकल वेंटिलेटर, कि अब वो विनिंग मीन्स अब वहाँ से क्या होना, डिस्चार्ज हो रहा है वेंटिलेटर से, ठीक है। असेसमेंट रिवील द रेस्पिरेटरी रेट कितना है, 32 पर मिनट, रेस्पिरेटरी रेट कितना हो गया, 32 पर मिनट हो गया। ऑक्सीजन सैचुरेशन क्या हो गया, 88%, ऑक्सीजन सैचुरेशन यहाँ पे क्या हो गया, डाउन हो गया। यूज ऑफ एसेसरी, और वो सांस लेने के लिए क्या करना है, एसेसरी मसल्स यूज करना है। देन शुड द नर्स एंटिसिपेट भी लगा कि नर्स अब यहाँ पे क्या काम करेगी, क्या करेगी, ठीक है। तो जो क्राइटेरिया होता है, किसका क्राइटेरिया, विनिंग का, कि कैसे हम पर्सन को वेंटिलेटर से हटाएंगे, उसके पीछे रीजन क्या होता है, क्राइटेरिया क्या होता है। तो क्या कब हटाएंगे, इफ पेशेंट इज स्टेबल, पेशेंट स्टेबल होना चाहिए, एंड शोविंग करना चाहिए क्या, साइन ऑफ इम्प्रूवमेंट, शोविंग साइन ऑफ इम्प्रूवमेंट, ठीक है। सेकंड क्या है कि पर्सन की डिजीज क्या होनी चाहिए, रिवर्सिबल होनी चाहिए, मीन्स अब वो ठीक हो जाना चाहिए, रिवर्सिबल ऑफ डिजीज, पर्सन की डिजीज से ठीक होना चाहिए। एंड और कंडीशन, जो कंडीशन है, जो डिजीज है, डेट कॉज, इसकी वजह से अब पर्सन को क्या नहीं होना चाहिए, डेट कॉज न नीड फॉर वेंटिलेशन, की जो नीड हुई थी वेंटिलेशन से, अब वो रिवर्सिबल हो गया, अब उसको नीड नहीं है, ठीक है। इसके अलावा और क्या क्राइटेरिया है विनिंग का, इसका नेक्स्ट क्राइटेरिया है कि स्टेबल वाइटल साइन, वाइटल साइन क्या होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए, स्टेबल वाइटल साइन होना चाहिए। उसके अलावा जो ABG वैल्यू है वो शुड बी नॉर्मल, ये क्या होना चाहिए, शुड बी नॉर्मल आना चाहिए, ठीक है। और लो सिक्रेशन होना चाहिए, अब उसके सिक्रेशन कम हो जाना चाहिए, ठीक है। अब क्या क्या साइन होते हैं सक्सेसफुल विनिंग के, कि हमें कैसे पता चलेगा कि सक्सेसफुल विनिंग हो गया, साइन ऑफ सक्सेसफुल, यहाँ से 100% क्वेश्चन पूछे जाएंगे सक्सेसफुल विनिंग, इसलिए मैं आपको पूरा बता रहा हूँ, ठीक है। क्या क्या साइन है, स्टेबल वाइटल साइन, स्टेबल वाइटल साइन होना चाहिए, ठीक है। एडिक्यूट क्या होना चाहिए, ऑक्सीजनेशन होना चाहिए, एडिक्यूट ऑक्सीजनेशंस। उसके अलावा नो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ये साइन है, ठीक है। नॉर्मल ABG होना चाहिए, ABG वैल्यू नॉर्मल होना चाहिए, ठीक है, ये साइन है। इसके अलावा और क्या है, अगर डिस्ट्रेस का हमें कैसे पता चलेगा कि पर्सन को साइन ऑफ विनिंग फेलियर, कि ये विनिंग फेलियर हो गया, इसको फिर से वापस वेंटिलेटर पे लेना पड़ेगा, विनिंग फेलियर, ठीक है। क्या है, टेकिपीनिया, पर्सन क्या हो गया, टेकिपीनिया हो गया। तो शायद आपको हमारे पर्सन का भी पता चल रहा होगा, क्वेश्चंस क्या है, हाइपोक्सिया हो रहा है, इंक्रीज क्या हार्ट रेट हो रहा है, पर्सन को क्या हो रहा है, एंजाइटी या रेस्टलेसनेस हो रहा है, ठीक है, रेस्टलेसनेस, ठीक है। यह क्या है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रही है, ये क्या है, साइन ऑफ विनिंग डिस्ट्रेस। तो अब हम वापस हमारे क्वेश्चंस पे चलते हैं। तो पर्सन को क्या है, रेस्पिरेटरी रेट बढ़ रही है, ऑक्सीजन सैचुरेशंस कम हो रहा है, असेसरी मसल्स यूज करता है। तो यहाँ पे क्या है, जो फ्रिक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन विल बी इंक्रीज, नहीं ये नहीं करेंगे। विनिंग विल बी कंटिन्यू, उसको सपोर्ट से हटा देंगे, नहीं करेंगे क्योंकि वो असेसरी मसल्स यूज कर रहा है। लेकिन क्लाइंट विल बी प्लेस बैक ऑन द फुल वेंटिलेटर सपोर्ट, हाँ अब हम क्लाइंट को वापस किस पे लेके जाएंगे, वेंटिलेटर सपोर्ट पे लेके जाएंगे। और क्लाइंट विल बी एक्जुबेटेड, ये भी नहीं करेंगे। इसमें हमारा राइट आंसर क्या होगा, क्लाइंट को हम वापस प्लेस करेंगे फुल बैक ऑन द फुल वेंटिलेटर सपोर्ट में। क्यों, समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये सभी हमने क्राइटेरिया डिस्कस किया, साइन और विनिंग फेलियर, ये हमारा क्वेश्चन से मैच करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए पेशेंट रिसीविंग मैकेनिकल वेंटिलेटर ओपन द आई, एक पर्सन मैकेनिकल वेंटिलेटर पे ओपन कर रखा है, को अटेम्प्ट बात कर रहा है, अपीयर टू बी डिस्ट्रेस, एंड वो डिस्ट्रेस में, विच एक्शन डज द नर्स टेक फर्स्ट, कि यहाँ पे सबसे पहले क्या असेस करेगी। रिक्वेस्ट ऑन ऑर्डर टू एक्जुबेट द पेशेंट, नहीं
इंक्रीज द पीक इंस्पायर्ड प्रेशर डिलीवरी बाय द वेंटिलेटर, ये हम जान नहीं देंगे, ठीक है। इंक्रीज द फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन डिलीवरी बाय द, ये भी नहीं देंगे। असेस द पेशेंट वाइटल साइन, सबसे पहले हम पेशेंट के वाइटल साइन को असेस करेंगे, ठीक है। कि हमें पेशेंट के वाइटल साइन कभी एजिटेशन है या नहीं, वो हमें आइडिया करना है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, असेस द पेशेंट वाइटल साइंस, ठीक है। ये हमारा पहला ऑप्शन होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चंस, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द मेन गोल ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेशन इन आईसीयू, कि मैकेनिकल वेंटिलेशन आईसीयू में मोस्ट इंपॉर्टेंट गोल क्या नहीं है, ठीक है। कि जब हम मैकेनिकल वेंटिलेटर पर लेके जाए तो उसका मेन इंपॉर्टेंट गोल क्या नहीं है, ठीक है। ऑप्टिमाइज पेशेंट कंफर्ट, नहीं, पेशेंट कंफर्ट क्या है, एनेस्थीसिया वालों का रोल है। किनका रोल है ये, एनेस्थीसिया का रोल है, ये वेंटिलेटर का रोल नहीं है। ऑप्टिमाइज एक्सचेंज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन, कि हाँ हमें ऑप्टिमाइज ऑक्सीजन एक्सचेंज होना चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन का, ठीक है। ये मेन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गेट देम थ्रू सर्जरी विथ लेस डिस्कम्फर्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, गेट देम थ्रू सर्जरी विथ लेस डिस्कम, कि सर्जरी जो हम करते हैं वो लेस डिस्कम्फर्ट होना चाहिए, नहीं, ये किसका है, ये एनेस्थीसिया टीम का है, ठीक है। ये एनेस्थीसिया का है, कंफर्ट का, बट ये किसके अंदर आता है, हमारे मैकेनिकल वेंटिलेटर में। कि पेशेंट जब मैकेनिकल वेंटिलेटर पे है तो पेशेंट का होना चाहिए, कंफर्ट होना चाहिए, सर्जरी से रिलेटेड हमारा वेंटिलेटर का नहीं है, ये एनेस्थीसिया से देखती है। डिक्रीज वर्क ऑफ ब्रीदिंग, यस ये भी है कि ब्रीदिंग के लिए उसको डिक्रीज फोर्स होना चाहिए। तो इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा, नॉट द मेन गोल, कि ये मेन गोल नहीं है, तो कौन सा है, सी। क्योंकि जो सर्जरी है वो लेस डिस्कम्फर्ट वो कौन कर रहा है, वो एनेस्थीसिया डिपार्टमेंट का, वो सेडेशन दे रहे हैं। अगर सेडेशन नहीं देंगे तो उसको डिस्कम्फर्ट ज़्यादा होगा, तो ये यहाँ में हमारा राइट आंसर। ये किसका, एनेस्थीसिया का, ये भी एनेस्थीसिया का है, बट यहाँ में हम पेशेंट को कंफर्ट प्रोवाइड करेंगे, उसको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। उसको हमारा गोल क्या होना है, कंफर्ट, कि उसको मेन एक्सचेंज होना चाहिए, कंफर्ट पोजीशन होनी चाहिए, उसको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसका बेड एलिवेटेड होना चाहिए, ये सब कुछ हमारा वेंटिलेटर गोल होता है। अगर मैं थोड़ा सा आपके लोगों को वेंटिलेटर गोल क्या क्या है, वेंटिलेशंस गोल, ठीक है। तो इसमें क्या है, सबसे पहले ऑक्सीजनेशंस, कि जो ऑक्सीजनेशन होना चाहिए, इम्प्रूव होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, वेंटिलेशंस, और नेक्स्ट क्या है, कंफर्ट, और प्लस में क्या है, डिक्रीज वर्क ऑफ ब्रीदिंग, वर्क ऑफ ब्रीदिंग के लिए उसको डिक्रीज इफेक्ट लगाना चाहिए, तभी ना हम उसको वेंटिलेटर पे लेके जा रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा क्या कौन सा है, कि हमें ये वाला डिस्कम्फर्ट वाला ये हमारे अंडर में नहीं होता है, वेंटिलेटर पे नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं मगर टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है, शायद आप इतना भी वीडियो नहीं देखोगे। फिर से हम कभी, अगर आपको एक्स्ट्रा कोई देखना है इस पे और क्वेश्चंस, तो आप हमें मैसेज लिख के बता सकते हो, हमने बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए हुए हैं, ठीक है। फिर हम एक और वीडियो बनाएंगे इस पर। ओके, थैंक यू।